क्या तुम भी मेरी तरह लाइटनिंग पोर्ट वाला आईफोन यूज करते हो? तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है। तुम्हें पता होगा आईफोन के डिब्बे में जो हम लोग को केबल मिलता है वो मुश्किल से 1 से 1.5 साल जाता है, और अगर हम उसका अल्टरनेट ढूंढने के लिए जाए मार्केट में तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा खर्च करने पड़ते हैं, लगभग 1200 से 1500 रुपये। लेकिन हैमर की तरफ से आने वाला ये केबल आपको सिर्फ 200 रुपये के अंदर में मिल जाता है। और इसकी खास बात ये ब्रेडेड होता है, और इसकी लंबाई जो है ओरिजिनल आईफोन केबल से बहुत ज़्यादा है। मैंने खुद के लिए 3 बाय किए हैं। इसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स और बायो में मिल जाएगा। पीस।